हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं दिव्या शर्मा। आज मैं आपको बताने जा रही हूं एक नॉर्मल सी चीज़ हिचकियों के बारे में। कई बार इंसान को कुछ ऐसी जगह पर हिचकी आने लग जाती है या फिर नॉर्मल घर पे भी हिचकी आने लग जाती है जो बंद होने का नाम ही नहीं लेती। उसके लिए एक 100% इलाज। हिचकी तब आती है तो कुछ देर तक रुकने का नाम ही नहीं लेती। आज हम आपको तुरंत हिचकी रोकने के कुछ घरेलू उपायों के बारे में बता रहे हैं जिससे यह समस्या ठीक हो सकती है। सबसे पहली चीज़ जो है ये है, बड़ी इजी है लेकिन इसे करना थोड़ा सोच कर करना पड़ेगा। यानी करना ये है कि आपको किसी भी पुरानी चीज़ को याद करना है। यानी जैसे मैं सोचूं मुझे हिचकी आ रही है और मैं सोचने लग जाऊं कि कल मैंने क्या खाया था। अब मैं सोचूं कल क्या खाया था, उस अकॉर्डिंग से उसके अंदर पूरा डीपली चले जाओ कि मैंने कल क्या खाया। अगर खाया याद आ गया है तो उसके बाद अपने याद करें कि कल हम कहाँ गए थे, मैंने कल क्या किया था। जब आपने अपना ध्यान है उन चीज़ों के बारे में कर देना है, इससे आपकी हिचकी ज़्यादा से ज़्यादा 20 या 30 सेकंड के अंदर ख़त्म हो जाएगी। जब आपका ध्यान पूरी तरह से उन चीज़ों में चला जाएगा, उन चीज़ों को ढूंढने में, तो हिचकी बंद हो जाएगी। ये है, इसमें तो कोई पैसे नहीं लगते, लेकिन सिर्फ आपको 2 मिनट अपना ध्यान है, अपना दिमाग है, उन चीज़ों के बारे में करना है। नेक्स्ट है, हिचकी नहीं रुक रही तो पैरों के बाहर बैठकर घुटनों को छाती तक लेके जाएं। इससे मांसपेशियों की सिकुड़न होती है और हिचकी बंद हो जाती है। यानी कि घुटनों के बल बैठना है और हिचकी बंद हो जाएगी। अगर अल्कोहल के कारण हिचकी आ रही है, यानी कि शराब पीने के, ड्रिंक करने के कारण हिचकी आ रही है, तो इसके लिए नींबू असरदार उपाय है। नींबू का 1/4 टुकड़ा काट कर मुँह में डाल लें। इससे धीरे धीरे चबाते रहें और हिचकी आना बंद हो जाएगी। ठंडा पानी, हिचकी आने पर 1 गिलास ठंडा पानी पीने से ठीक हो जाती है। कुछ लोगों का मानना है कि पानी पीते समय अपनी नाक बंद कर लेने से भी हिचकी बंद हो जाती है। शहद, हिचकी आने पर तुरंत शहद का 1 चम्मच खाने से आराम मिलता है। पीनट बटर, यानी कि मूंगफली का जो बटर आता है, उससे खाने से भी राहत मिलती है। इससे खाने से सांस लेने की क्रिया प्रभावित होती है और हिचकी आना बंद हो जाती है। ये थी हिचकी को रोकने के लिए आसान से उपाय। ये इन्फॉर्मेशन, ये उपाय आपको कैसे लगे प्लीज़ अपने कमेंट्स के द्वारा मुझे ज़रूर बताएं। मेरी वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए मेरे लोगो पर क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। मिलते हैं एक और नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए स्टे हेल्दी, ऑलवेज बी हैप्पी। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। ओके, बाय।